अभी तो खुला है चांचल पास, खुला है हैं? खुला है। ये ऊपर रहेगा, कहाँ रहेगा? चांचल पे। चांचल पे रहेंगे रात को। ज्यादा बर्फ लग गई ना रात को, तब ठंड हो वहाँ पर। थोड़ा नीचे को आ जाना, थोड़ा नीचे को आ जाना आपने। ठीक, जब बर्फ पड़ी तो हाँ, बर्फ पड़ी। तो फिर 12 किलोमीटर यहाँ से हाँ। बंद तो नहीं हो अभी चांचल पास? अभी नहीं होगा, हैं? अभी नहीं। स्नोफॉल के बताया ना इसको। हाँ, नहीं अभी नहीं, अभी तो लग रहा है उतना नहीं होगा। नहीं होगा। रात को रुक सकते हैं वहाँ पे ऊपर? रात को तो मुश्किल है। 3 बजे के बाद बारी है ना, हैं? 3 बजे के बाद बारी है ना बारिश। अच्छा, तो 3 बजे के बाद कोई पता नहीं घाटियों का क्या हो सकता है। ये तो जैसे रात को रुक जाए हम 3 बजे, चलो स्नोफॉल हुआ भी तो इतना थोड़ी हो जाएगा कि गाड़ी नहीं निकलेगी, गाड़ी तो निकल ही जाएगी। कोई ये यहाँ का कोई ये नहीं है। अच्छा, यहाँ का कोई ये नहीं सुबह के लिए दब भी सकती है गाड़ी। हैं? दब भी सकते हैं। अच्छा, आपको कहाँ आना है? कल तक जाना था। चलो आ जाओ। 4 बजने वाले हैं और 9 घंटे हो गए हैं। बादल हो गए काले काले। सो गाइस, जैसे कि आप देख रहे हो, हम लोगों ने जगह तो डिसाइड कर लिया है कहाँ रुकना है, कहाँ टेंट लगाना है। यहाँ पे थोड़ा हवा का थोड़ा सा वो प्रेशर कम है, हवा कम है यहाँ पे, बट फिर भी ऐसी बात नहीं, हवा है यहाँ पे बाहर। मतलब ऐसे बिना उसके आप खड़े नहीं हो सकते यहाँ गाड़ी में, या बिना टेंट के अंदर तो रुकने पड़ेगा। और नीचे मेरे को लग नहीं रहा कि कहीं टेंट लग जाएगा, क्योंकि सब जगह बर्फ़ पड़ी है। तो रोड के साइड पे लगाएंगे, गाड़ी के पीछे, यहीं पे। यही मुझे जगह सूटेबल लग रही है। कम गाड़ी के पास भी रहेंगे, गाड़ी स्टार्ट भी करनी पड़ेगी रात को, एक दो बार बैटरी वगैरह डाउन हो जाए, ठंडी ना हो जाए। और आप देख पा रहे होंगे बाहर की स्नोफॉल स्टार्ट हो चुकी है। रात को दिखाएंगे, स्नोफॉल पक्का गिरनी है, स्टार्ट हो चुकी है और पास बंद होगी आज। सो गाइस, जैसे कि आप लोग देख रहे हो, हमारा सेटअप तो हो गया है, ठीक है। टेंट हमने लगा लिया है। मौसम मतलब पूरी तरह ख़राब है, वहाँ बर्फ की आवाज़ आ रही है, बर्फ़ की आवाज़ भी आ रही है बीच में। तो शायद हो सकता है हम लोग यहाँ से पैकअप करें और थोड़ा सा नीचे जाएं। ऐसा नहीं है, थोड़ी देर वेट करेंगे, देखते हैं थोड़ी देर। तो सब कुछ सही चल रहा है, ठीक है। मौसम मतलब ने साथ दिया है, ऐसी बात नहीं है। स्नोफॉल हो रही है बाहर, लेकिन उतनी नहीं है, कम से कम आधा 1 फुट तक, मतलब ना गिर जाए तो विल टेक चांस तब तक हम चांस ले सकते हैं। हाँ, कुछ ठंड लग रही। तो गैस, अभी हम लोग शायद क्या 99% यही है कि हम अभी यहाँ से पैकअप करेंगे, निकलेंगे। आपको टेंट के अंदर का सीन दिखाता हूँ मैं। और ये हमारे टेंट का हाल आप देख सकते हैं, थोड़ी देर के लिए खुला था बस ये। तो फाइनली गाइस, हमने डिसाइड किया हम लोग यहाँ से निकलेंगे।
एकदम और ये सिर्फ 1 सेकंड के लिए खोल दो। नहीं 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 नहीं, बंद कर दो उसको पूरा, टिश्यू से करता हूँ, बंद कर दो, बिल्कुल बंद कर दो। हाँ कुछ भी नहीं दिख रहा भाई, कुछ भी नहीं। थोड़ी इधर चलो, पहाड़ी की तरफ चलो। कुछ विजिबिलिटी लो। ये तो वाजब नहीं, अपना दरवाजा कर। सो गाइस, फिर से हम लोग एक बार फिर से नया सेटअप टेंट का जोड़ेंगे। ऊपर तो आप लोगों को पता है कि मौसम कैसा था, और इस टाइम हमको रुकने के लिए कोई जगह भी मिलने वाली नहीं है। तो सेकंड टाइम सेट हो चुका है दोबारा फिर से, और बर्फ़बारी तो यहाँ पे भी हो रही है। बट यहाँ पे ये है कि हवा नहीं है यहाँ पे, क्योंकि ये जो जगह है ये थोड़ा डाउन में है, इसके चारों तरफ पहाड़ी है, जो हवा चल रही है ऊपर ही चल रही है। सो गाइस, हमारी आग तो जल चुकी है। मौसम तो ख़राब है, बर्फ़ गिर रही है, बट फिर भी लकड़ी सूखी है, जल रही है, बढ़िया लकड़ी है एकदम, तो धुआं भी नहीं है इसका कोई। और अगर मौसम की बात करें तो बर्फ़ तो अभी भी गिर ही रही है। ये इस टाइप का है अंदर का कुछ व्यू हमारा। कृपया बर्फ न लाए अंदर, बहुत मेहनत से सजाया है साम्राज्य। और दोस्तों, ये हमारे पॉपकॉर्न तैयार होते हुए। सो गाइस, हमारा ये जो चिकन है बन के रेडी हो चुका है, आप लोग देख सकते हो। हम लोगों ने डाल भी लिया प्लेट में। गाइस, ये है हिमालयन शीप डॉग, और ये ऐसे ही आ गया रात को घूमते फिरते आ गया। शॉक्ड हो गया कसम। आप इसका साइज दे सकते हो। अल्टीमेट यार, मेरा हाथ देखो आप, इसके सिर पे नहीं मैं लगा सकता। अल्टीमेट, और बाल इसके देख सकते हो आप कितने हैं, अल्टीमेट। इस टाइम रात के 1:30 बज रहे हैं, और थोड़ा बार बार बाहर निकलना पड़ रहा है, क्योंकि ये टेंट के ऊपर बर्फ़ जम जाती है ना, तो इसको झाड़ने के लिए। बाकी हमारी आग भी जो है बुझ जा रही है बार बार, इसको भी जलाते हैं। ये भी हमारा बैकअप, बहुत अच्छा बैकअप है, इसको भी फायदा मिलेगा। हमारा फ्रेंड आया हमारे पास, न्यू गाय। क्या नाम रखें इसका? नाम जरूरी हो गया। इसका नाम कोई एल्फ ऐसा होना चाहिए, सिग्मा रख दे। सिम्बा। सिम्बा तो है हमारे पास यार। असली हिमालयन शीप डॉग, बिल्कुल वही साइज और हर कुछ। इसको कोई दिक्कत नहीं है। मतलब इसका फेस देखो, इसके आप वो कोट की थिकनेस पंजे देखो, कोट की थिकनेस देखो। ये उंगली यहाँ तक घुस रही मेरी, पूरी मिडिल फिंगर यहाँ पे जाके इसका कोट है। जितने लंबे बाल है नियर अबाउट इसके। बैकअप रखो दोस्तों, डीजल वगैरह। वैसे तो जल जाती है आग। आग न होती ना, बहुत मुश्किल हो गई थी। यहाँ पे फंस गए थे हम, बहुत बुरे हाल हो गए थे हमारे।